No, no, one by one. One by one. This is Ninja 300. So. हल्का यो जापान का साउंड सुन ली। ड्यूक 200 का पूरा औकात दिखा देगा। ला क्या हो गया? क्या हुआ? नहीं अभी आने वाला है ड्यूक 390 न्यू वर्जन। यो बंटी भैया का आपका वाला चल बंटी भैया आप ब्लैक ब्लू लास्ट में अपना पंजाब का मुक्तर बुलेट स्टार्ट कर